उसके जो स्पोर्ट एंड वाले बेरिंग और मोटर साइड वाले दोनों बेरिंग को भी बदल दिया। उसका जो कपलिंग थी वो भी बदला। और उसके बाद जब हमने इसको फिट करके हमने जब मूवमेंट की, जब जॉग में चला के देखा तो उसमें एक अलग से प्रॉब्लम आ रही थी। तो थोड़ा नज़दीक आके दिखाइए, मैं आपको दिखाता हूँ। आपको ये टर्रेट लगा हुआ है और टर्रेट के बीच में से जब मैं जॉग में मशीन को जेड एक्सिस को चलाऊंगा तो ध्यान से सुनिए, ये जो हमिंग साउंड आ रही है, ये देखिए, ये ध्यान पे सुनने के लिए बहुत तेज एक आवाज आती है। ये प्रॉब्लम आ रही थी क्योंकि ये बेसिकली मैकेनिकली रिकंडीशन हुई है मशीन। तो जो मोटर और बॉयस्क्रू का गेन है वो मैच नहीं हो रहा बेसिकली, क्योंकि लोड उसका डिफरेंट हो गया, क्योंकि ये बेसिकली सीमेंस सिस्टम है। और सीमेंस सिस्टम में इसका जो ट्यूनिंग है, जो मोटर्स का ट्यूनिंग है, जो गेन का एडजस्टमेंट है, जब हम मैकेनिकली उसको रिकंडीशन करते हैं तो वो फिर हमको थोड़ा दोबारा से अल्ट्रेशन करना पड़ता है, दोबारा से रीसेटिंग करना पड़ता है। तो मैं अभी हम लोग आए हैं, अभी इस प्रॉब्लम को देख रहे हैं। तो ऑब्जर्व करने के बाद हमने ये देखिए, ये कंटिन्यू अभी आवाज़ आ रहा है, ये देखिए। तो ये आवाज़ बेसिकली एक्स एक्सिस में नहीं आ रहा। देखिए मैं अभी एक्स एक्सिस चला रहा हूँ, इसमें कोई नॉइज़ नहीं है। ये देखिए, जेड एक्सिस चलाते हैं तो ये आवाज़ आ रही है। और अभी हम इसके सिस्टम में जाके तो थोड़े से पैरामीटर्स होते हैं जो मोटर एडजस्टमेंट के, मैकेनिकल मोटर एडजस्टमेंट के होते हैं, वो थोड़े से चेंज करेंगे हम लोग। तो उसके बाद एक बार चेक करेंगे कि दोबारा ये नॉइज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है। इसमें से हमको पहले जेड एक्सिस सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो अभी देखिए दोस्तों, कुछ पैरामीटर्स है, इसको चेक करने के लिए मैं आपको एक बार सेटिंग करके तो दोस्तों अभी हमने जो पैरामीटर्स है वो चेंज करके एक बार सेव डाटा हम लोग कर रहे हैं। तो अभी ये सेव डाटा थोड़ा प्रोसेसिंग हो रहा है। तो अभी हम इसके बाद पैरामीटर एडजस्ट करने के बाद जो मोटर और इसका जो बॉल स्क्रू का ट्यूनिंग है उसको करने के बाद हम लोग जॉग में इसको चला के देखते हैं। इधर से दिखाइए, थोड़ा सा नज़दीक है। तो अभी देखिए कोई आवाज़ नहीं आ रही। अभी एक बार इसको हम लोग रेफरेंस करके देखते हैं। इसमें हमने G54, G75, X0, Z0.0 दिया हुआ है। तो अभी इसको हम लोग रेफरेंस करके देखते हैं कि रेफरेंस पोजीशन पे कोई नॉइज़ तो नहीं करता, जाके कोई लोड तो नहीं आ रहा। हाँ, तकरीबन ठीक है दोस्तों। तो देखिए ऑलमोस्ट आज का इस वीडियो में हम लोगों ने आपको ये बेसिकली दिखाया है कि ज़रूरी नहीं है कि कोई भी मैकेनिकल जो नॉइज़ है, मैकेनिकल वाइब्रेशंस है, जो मैकेनिकल अबनॉर्मल नॉइज़ है, वो सिर्फ मैकेनिकल रीज़न के कारण ही होता है। कुछ इलेक्ट्रिकल, कुछ पैरामीटर सेटिंग, कुछ एडजस्टमेंट भी होती हैं जो सिस्टम में दी होती है। क्योंकि जो सीमेंस सिस्टम है ये बहुत ही सोफिस्टिकेटेड सिस्टम माना गया है। इसमें जो गेन्स है, जो वैल्यूज़ है, जो थ्रेशोल्ड है, वो काफ़ी मिनिएचर
वैल्यूज़ के अकॉर्डिंगली उन्होंने डिज़ाइन किया हुआ होता है। तो अभी हम लोग थोड़ी देर में सेटिंग लगा के इसको एक बार चलवा के दिखाएंगे, फिर आपको दिखाते हैं सेटिंग लगने के बाद क्या स्टेटस है। तो अभी हम लोग इसका जो मैकेनिकल कवर वगैरह है जो टरेट का, वो एक बार लगा के देखते हैं।